यूट्यूब चैनल की तरफ से डॉक्टर मुनीर अहमद बिडानी का सलाम। आजकल मुझे बहुत सारे लोगों ने टेलीफोन किया है कि हमें बहुत छींकें आती है, कोई सिंगल दवाई बताएं छींकों के लिए। सबसे पहली बात यह है कि भुने हुए चने खाएं, इससे छींकें ख़त्म हो जाती है। इसके बाद होम्योपैथी की दवाई मिलती है सबाडीला 30। सबाडीला 30 दवाई ले, पहले आधा घंटे बाद लेते रहे, जब छींकें ख़त्म हो जाए फिर 5 कतरे सुबह दोपहर शाम में इस्तेमाल करें। होम्योपैथी की दवाई एक्सपायरी नहीं होती, ये दवाई रख लें, आइंदा साल आपके लिए काम हो जाएगी। आपके पास इमरजेंसी मेडिसिन का ज़ख़ीरा बन जाएगा, आइंदा के लिए काम आएगी। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। जो मेरे चैनल में नए हैं, मेरी उनसे अपील है इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं। और कानूनी टीवी नाजरीन का मैं शुक्रगुजार हूँ जो मलिक मुनसरवान से की वजह से मेरे वो बने हैं। आपके लिए छींकों के लिए सबाडीला दवाई बहुत अच्छी है। ये सबाडीला फ्रांस